माननीय रेल मंत्री श्री अश्विनी वैष्णव ने बुधवार रात देशनोक रेलवे स्टेशन पहुंचकर प्रधानमंत्री के दौरे को लेकर की गई तैयारियों का जायजा लिया। रेलवे बोर्ड के चेयरमैन सतीश कुमार, उत्तर पश्चिम रेलवे जोन के महाप्रबंधक अमिताभ, जोधपुर डीआरएम अनुराग त्रिपाठी सहित अनेक वरिष्ठ अधिकारी थे। पीटीआई को पसंद आ गया तो सबको आ सुंदर है बहुत। थैंक यू। आइटम्स